لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله دانشگاہ النجف کے زیر اہتمام ہونے والے اس رمضان پروگرام کے لیکچرز کی سیریز ہے جس میں ہم اپنی گفتگو کا آغاز کر چکے ہیں عقائد کے حوالے سے, اور کل کی گفتگو میں نے عرض کیا ہے کہ بنیادی طور پر دنیا میں دو طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں. کچھ وہ لوگ ہیں جو کسی نہ کسی خدا پر, آخرت پر, مذہب پر ایمان رکھتے ہیں, یا کم از کم اتنا سمجھتے ہیں کہ اس کائنات کا کوئی نہ کوئی خالق اور رازق اور مالک ہے, those who are called believers. اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں اس کائنات کا کوئی خالق اور رازق اور مالک نہیں, دے آر کالڈ ان بلیورس. کچھ لوگ یعنی ایمان رکھتے ہیں اور کچھ نہیں رکھتے, دو طرح کے لوگ ہیں. اور میں نے یہ بھی بیان کیا کہ جو دو طرح کے لوگ ہیں یہ بنیادی طور پر دو تصور کائنات سے بنتے ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں ڈیوائن اپروچ یا ڈیوائن ورلڈ ویو, الہی تصور کائنات, اور ایک کو ہم کہتے ہیں مٹیریل اپروچ یا مٹیریل ورلڈ ویو یا مادی تصور کائنات. اور یہی دو بنیادی تصور کائنات ہے جن کے درمیان تصادم ہے, جنگ ہے, اختلاف ہے مذہب کے اعتبار سے, ورنہ جتنے لوگ بھی کسی نہ کسی مذہب کو ماننے والے ہیں وہ کسی خدا کو بھی مانتے ہیں, یعنی وہ یہ مانتے ہیں کہ اس کائنات کا کوئی نہ کوئی خالق اور رازق اور مالک ہے. پھر میں نے یہ عرض کیا کہ بنیادی طور پر جتنے مذاہب ہیں ان کی جو تعلیمات ہیں ان کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں فیتھس اینڈ بلیوز, عقائد, اور دوسرے کو ہم کہتے ہیں پریکٹسز, اعمال. اعمال کی مختلف شکلیں ہیں, کچھ بنیادی عبادات ہوتی ہیں ہر مذہب کے اندر, کچھ اخلاق ہیں, کچھ معاملات ہیں, کچھ دیگر تعلیمات ہیں. ان تمام چیزوں کا جو مجموعہ ہے وہ ہے پریکٹسز, عمل. لیکن میں نے یہ بھی عرض کیا کہ عقیدے کو عمل کے اوپر کچھ برتری حاصل ہے, کچھ اہمیت حاصل ہے, اور وہ اہمیت بھی بیان کر چکے ہیں کہ عقیدہ جو ہے کسی بھی دین کا پہلا جزء ہے, اور عقیدے کے بغیر عمل قابل قبول نہیں ہے, اور عقیدے کا پورا صحیح ہونا ضروری ہے, اور عقائد کے لیے دلائل ضروری ہیں, بغیر دلیل کے عقیدہ قابل قبول نہیں ہے, عقیدے میں تقلید نہیں ہے. اور دلیل سے مراد عقلی اور منطقی دلیل ہے. عقیدے کو عقیدہ اس لیے کہتے ہیں کہ لفظ عقد سے نکلا ہے. اب کہتے ہیں گرہ کو, اب یعنی گرہ, ناٹ. اور چونکہ عقیدہ سے مراد وہ تصور ہے کہ جو انسان کے ذہن میں ایک گرہ کی طرح بن جاتا ہے, اس لیے اس کو کہتے ہیں عقیدہ. نکاح کو بھی عقد کہتے ہیں کیونکہ اس میں بھی ایک مرد اور عورت کو ایک نگاہ کے گرہ میں باندھ دیا جاتا ہے. اور یہ کہ یہ جو عقیدہ ہے یہ کنسیپچول پارٹ آف ریلیجن ہوتا ہے, یعنی دین کا, مذہب کا وہ حصہ ہوتا ہے جس کا تعلق کے کانسیپٹ سے ہے, اور اعمال جو ہیں وہ دین کا وہ حصہ ہے کہ جو ایکچولی پریکٹیکل اسپیکٹ آف دین ہے. آج ہم توحید کے دلائل پہ بات کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس سے پہلے ایک بنیادی سوال ہے, اور وہ یہ ہے کہ اسلام کے بنیادی عقائد ہیں کون کون سے. توحید کے دلائل پر بعد میں بات ہوگی, پہلے یہ سمجھ لیں کہ اسلام کے, یعنی دین اسلام کے بنیادی عقائد کون کون سے ہیں. اس سلسلے میں جب ہم قرآن کریم کو دیکھتے ہیں تو
कुछ आयतें हैं, हम सिर्फ एक आयत पेश करते हैं सूरह निसा की आयत नंबर 136, सूरह निसा 136, आयत नंबर 136। खुदावंद आलम के इशारे, या अय्युहल्लज़ीन आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, ऐ ईमान वालो अल्लाह पर ईमान लाओ और उसके रसूल पर ईमान लाओ, वल किताबिल्लज़ी नज़ल अला रसूलिही और उस किताब पर ईमान लाओ जो रसूल पर उतरी है, वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल और उस किताब पर ईमान लाओ जो उससे पहले नाज़िल हुई है, यानी अल्लाह पर ईमान लाओ, रसूल पर ईमान लाओ, किताब पर ईमान लाओ। और आगे कहा गया, वमन यकफुर बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व यौमिल आखिर, और जो इनकार करेगा, वमन यकफुर लफ्ज़ कुफ्र का मतलब है इनकार, वमन यकफुर बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही, और जो इनकार करेगा अल्लाह का और मलाइका का और किताबों का और रसूलों का, अल्लाह का इनकार, उसके फरिश्तों का इनकार या उसकी किताबों का इनकार या उसके रसूलों का इनकार, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन का इनकार, जो इन चीज़ों में से किसी भी चीज़ का इनकार करेगा, फ़क़द दल्ला दलालम बईदा, तो वो गुमराह हो गया और वो खुली हुई गुमराही में जा पड़ा। गोया इस आयत की रोशनी में अगर हम देखें, सूरह निसा की आयत की रोशनी में, तो किन चीज़ों का इनकार करने से इंसान काफिर होता है? अल्लाह का, अल्लाह पर ईमान लाना ज़रूरी है, और वह मलाइकती ही व कुतुब ही, और मलाइका और किताब, आसमानी किताबें, कुतुब समावी, और वह रसूल ही, रिसालत या नबुवत, वल यौमिल आखिर और आखिरत, ये पांच चीज़ें हैं कि जिन पर ईमान लाना ज़रूरी है, और इनमें से किसी चीज़ का इनकार करने वाला दीन से खारिज होता है। वो पांच चीज़ें क्या हैं? तौहीद, रिसालत, आखरत, मलाइका और आसमानी किताब, जिन पर ईमान लाना ज़रूरी है। अच्छा, ये जो पांच चीज़ें हैं, इनमें हमें अदल और इमामत नज़र नहीं आ रही है, तो क्या अदल और इमामत को मानना ज़रूरी नहीं है? तो देखिए, ये जो अकायद हैं, ये बुनियादी तौर पर इस्लाम के अकायद हैं, यानी मुसलमान होने के लिए इन चीज़ों पर ईमान लाना ज़रूरी है। शिया होने के लिए कुछ इजाफी अकायद हो सकते हैं, सुन्नी होने के लिए भी शायद कुछ इजाफी अकायद हो, लेकिन मुसलमान होने के लिए, यानी इन चीज़ों में से किसी एक चीज़ का भी अगर कोई शख्स इनकार करे या जुज़वी तौर पर इनकार कर दे, मसलन कह दे कि मैं 124,000 अंबिया में से एक को नहीं मानता, तो भी वो दीन से खारिज हो जाएगा। आसमानी किताबों में से मसलन किसी एक को नहीं मानता, तमाम आसमानी किताबों को मानता हूँ, लेकिन मसलन इन्ना तहना कल कौसर को मैं कुरान नहीं मानता, अगर कोई इतना भी कह दे, दीन से खारिज हो जाएगा। तो दीन से खारिज वो शख्स होता है कि जो उन चीज़ों में से किसी चीज़ का इनकार करे जो दीन में दाखिल होने के लिए ज़रूरी। अगर कोई शख्स अदल और इमामत को ना मानता हो तो काफिर नहीं होगा, रहेगा मुसलमान, शिया नहीं कहलाएगा। इसलिए एक इस तरह और बात उलमा इस्तेमाल करते हैं कि ये हैं उसूल इस्लाम और कुछ हैं उसूल ईमान, कि मोमिन होने के लिए अदल और इमामत पर ईमान रखना ज़रूरी है, फिर वो कहलाएगा मोमिन, वरना सिर्फ कहलाता है मुसलमान। तो जिस तरह यहाँ अदल और इमामत नहीं है, इसी तरह ये भी लिखा हुआ है कि मुसलमान होने के लिए सहाबा पर ईमान लाना ज़रूरी है, यह अजवाज पैगंबर पर ईमान लाना ज़रूरी है। तो वो लोग जो समझते हैं कि सहाबा को नहीं मानने से इंसान मुसलमान नहीं होता, तो उनको भी मालूम होना चाहिए कि मुसलमान होने के लिए जिन चीज़ों पर ईमान रखना ज़रूरी है वो ये पांच चीज़ें हैं। इन पांच को भी शॉर्ट करके, क्योंकि मलाइका और आसमानी किताबों का ताल्लुक तौहीद और रिसालत ही से है, इसलिए बाज़ औक़ात इसको मज़ीद शॉर्ट करके कह देते हैं कि बेसिक फेथ्स एंड बिलीव्स ऑफ इस्लाम, इस्लाम के बुनियादी अकायद, और बुनियादी में कह देते हैं हम तौहीद, रिसालत और आखिरत। तो मुसलमान होने के लिए तौहीद, रिसालत और आखरत को मानना ज़रूरी है, शिया होने के लिए अलबत्ता अदल और इमामत को मानना भी ज़रूरी है।
इनमें से पहली चीज जो है वो है तौहीद, अल्लाह पर ईमान। जैसा कि इब्तिदा में हम बयान कर चुके हैं कि इंसान का अकीदा कुछ भी हो उसके लिए दलील ज़रूरी है, तो अकीदा तौहीद के लिए भी जरूरी दलील ज़रूरी है। तो वजूद खुदा के ऊपर कल हमारी बात हुई तफसील के साथ, और आखिरी बात ये हुई थी जहाँ तक हम पहुँचे थे कि क्या साइंस ने खुदा को साबित किया या नहीं किया। और फिर हमने ये कहा कि ये जो साइंसी इजादात हैं, ये जो साइंस की एक्सप्लोरेशन है, एक्सप्लोरेशन ऑफ नेचर एंड एक्सप्लेनेशन ऑफ नेचर, तो ये उन्हीं चीज़ों में है कि जिनको किसी ने इस कायनात में खल्क किया है। अगर किसी ने खल्क ना किया होता इस तरह, तो साइंसदान ढूंढ के कहाँ से निकलते जिसकी वजह से वो साइंसदान बने। अलबत्ता अगर कोई ये सवाल करे कि क्या साइंस ने खुदा को साबित किया है, या ये सवाल करे कि क्या साइंस ने खुदा का इनकार किया, तो उसको हम ये कहेंगे कि देखें, खुदा के वजूद को मानना और नहीं मानना जो है ये कोई साइंसी सवाल नहीं, यानी ये साइंस से नहीं पूछा जाएगा। क्यों? इसलिए कि साइंस वो सब्जेक्ट है कि जो मैटर को डील करती, यानी साइंस विल डील विद द फिजिकल फेनोमेना ऑफ दिस नेचर, इस नेचर के जो मादी एस्पेक्ट हैं, जो मादी मज़ाहिर हैं, उनको साइंस डील करती है। वो फिजिकल साइंस हो, केमिकल साइंस हो, बायोलॉजिकल साइंस हो, या साइंस की किसी भी ब्रांच को आप देख लें, तो दे ऑल डील विद द फिजिकल फेनोमेना ऑफ दिस नेचर। और खुदा के वजूद का, खुदा पर ईमान, आखरत पर ईमान, रूह पर ईमान, ये जो चीज़ें हैं ये बेसिकली मटेरियल इशू नहीं है, ये फिजिकल इश्यूज नहीं है, ये है मेटाफिजिकल इश्यूज। तो साइंस हैज़ नथिंग टू डू विथ मेटाफिजिकल इश्यूज, वो साइंस का सब्जेक्ट नहीं है, साइंस की ज्यूरिसडिक्शन नहीं है। अगर कोई साइंसदान ये कहता है कि खुदा है, जैसे कि ज़्यादातर साइंसदान कहते हैं, मोस्ट ऑफ द साइंटिस्ट आर बिलीवर्स, तो जो भी उनका अकीदा हो, न्यूटन वाज बिलीवर, आइंस्टाइन वाज बिलीवर, ज़्यादातर साइंसदान जो है वो बिलीवर्स, लेकिन कुछ एथीस्ट भी हैं। एथीस्ट का मतलब ये कि जिनका कोई मजहब ही नहीं है, खुदा को नहीं मानते वो, तो कुछ एथीस्ट भी हैं, ये बात ठीक है, लेकिन खुदा है या नहीं है या उसकी सिफात क्या है, ये साइंस का सवाल नहीं है। अगर कोई साइंटिस्ट कह देता है खुदा नहीं है, तो उसकी बात का कोई दीवार नहीं होगा। साइंस में बेशक वो बहुत बड़ा आदमी हो सकता है, लेकिन यहाँ चूँकि ये सवाल फिज़िकल इश्यूज़ के ऊपर नहीं है बल्कि मेटाफिज़िकल इश्यूज़ के ऊपर है, इसलिए ये साइंस से नहीं पूछा जाएगा। और यही नहीं, इस जैसे और बहुत सारे सवाल हैं जो हमारे माशरे में, चूँकि साइंस से बहुत ज़्यादा लोग मुतासिर हैं, और ख़ास तौर पर जो लोग साइंस में ज़रा पीछे रह गए, हम लोग चूँकि ज़रा पसमानदा ममालिक के लोग हैं, तरक्की पज़ीर ममालिक के लोग हैं, हम साइंस में चूँकि पीछे रह गए, लिहाजा हम ज़्यादा मुतासिर हो गए, बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो गए साइंस से। और जब हम साइंसी तरक्की को देखते हैं यूरोप में, अमरीका में, तो और ज़्यादा उनसे मुतासिर हो जाते हैं, और समझते हैं कि जैसे साइंस ने सारे मसाइल हल कर दिए, या साइंसदान ने सब कुछ समझ लिया, या साइंस ने इस कायनात को पोल टू पोल एक्सप्लोर कर लिया, ऐसा है नहीं। कुछ साइंस के अंदर बहुत सारे थ्योरीज हैं, एक एक इशू के बारे में 10-10 थ्योरीज हैं, ये दुनिया कैसे बनी, सोलर सिस्टम्स कैसे बने, इसके ऊपर कोई एक थ्योरी नहीं है, जिसको आप कहें बिग बैंग थ्योरी। बहुत से लोग समझते हैं कि अगर बिग बैंग थ्योरी सही साबित हो गई तो हमारी तौहीद की बुनियाद ख़त्म हो जाएगी, तो ऐसा नहीं है। बल्कि क्रिएशन ऑफ सोलर सिस्टम के बारे में 10 मुख्तलिफ थ्योरीज हैं, बिग बैंग इज़ वन ऑफ देम। तो 10 थ्योरीज का मतलब क्या है? 10 थ्योरीज का मतलब ये है कि ज़ाहिर है बैक वक्त ये सब के सब तो सही साबित नहीं हो सकती, ये सब के सब सही तो नहीं होगी, इनमें से कोई एक थ्योरी सही होगी। और ये भी मुमकिन है कि ये 10 के 10 थ्योरी गलत हो,
और कोई ग्यारहवीं थ्योरी सही हो जहाँ तक अभी तक साइंसदान पहुँचा ही नहीं है, ये भी मुमकिन। तो साइंस से नहीं पूछेंगे ये सवाल, साइंस के नहीं हैं। जो लोग कहते हैं कि रूह को साइंस से साबित कर दिया, भाई रूह के बारे में साइंस से क्यों पूछे, रूह इज़ नॉट फिजिकल, ये मेटाफिजिकल इश्यूज हैं, ज़्यादा साइंस के जुरिस्डिक्शन में नहीं आती ये चीज़। साइंस से पूछना बेकार है, बेमान है। साइंसदान भी अगर इसमें इंटरफेयर करता है, साइंसदान भी इसमें अगर इजहार राय करता है तो एक आम इंसान की हैसियत से करता होगा, लेकिन साइंसदान होने की हैसियत से उसकी राय की कोई अहमियत नहीं है। आइंस्टाइन बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, बड़ा नाम है, उसको साइंटिस्ट ऑफ द सेकंड मिलीनियम कहा जाता है, लेकिन उसने एक आर्टिकल लिखा है मज़हब के बारे में, द वर्ल्ड एज आई सी इट, तो उसने बड़ी अजीब गरीब बातें की हैं खुदा के बारे में, मज़हब के बारे में। लेकिन वो ये भी शो करना चाहता है कि वो खुदा को मानता है, और उसके बाद वो जो बातें वो कर रहा है वो बहुत ही अजीब गरीब बातें मेरे। तो उसने खुदा के बारे में भी इजहार राय कर दिया, उसने जमहूरियत के बारे में भी इजहार राय कर दिया, उसने और बहुत सारी बातें कर दी। अब आइंस्टाइन की बात का जो एतबार है वो अपने सब्जेक्ट में है, वो फिजिक्स का आदमी है, थ्योरेटिकल फिजिक्स का आदमी है। तो जो थ्योरेटिकल फिजिक्स के हवाले से बातें वो करेगा, जो मास एनर्जी कन्वर्जन के बारे में अगर वो बात करता है, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के बारे में अगर वो बात करता है, तो फिर उसकी बात का एतबार है, क्योंकि उस फील्ड का वो इंसान है, उस फील्ड का वो माहिर है। लेकिन इससे आगे बढ़ के वो जमहूरियत के बारे में जो इजहार ख्याल करता है, मज़हब के बारे में जो इजहार ख्याल करता है, आखिरत और खुदा के बारे में जो कुछ कहता है, उसका एतबार नहीं है, वहाँ एक आम इंसान की तरह है वो। ये ऐसे ही है जैसे एक बहुत बड़ा आलिम फ़र्ज़ करें कि कोरोना वायरस के बारे में इजहार ख्याल करना शुरू कर दे, लोग कहेंगे आपका सब्जेक्ट नहीं है, आपका सब्जेक्ट तफसीर है, हदीस है, फिक्र है, उसूल है, जो कुछ भी है। लेकिन अगर आप ये बयान करना शुरू कर दें कि कोरोना वायरस किस तरह फैलता है, तो ये आपका सब्जेक्ट नहीं है, ये आपका टॉपिक नहीं है, आपका इशू नहीं। तो ये ज़रा हमारे यहाँ लोग बहुत ज़्यादा चूँकि साइंस से मुतासिर हैं, लिहाजा जो बात साइंस में आ जाए समझते हैं बस वो हर पे आखिर है। तो ये ध्यान में रहे कि साइंस की भी अपनी एक ज्यूरिसडिक्शन है, एक साइंटिफिक मेथडोलॉजी है, जिसके अंदर एक्सपेरिमेंट होता है, जिसके अंदर ऑब्जर्वेशन होता है, जिसके अंदर कैलकुलेशन होता है, और फिर उसके बाद एक रिज़ल्ट निकालते हैं, वो एक हाइपोथेसिस बनाते हैं, वो हाइपोथेसिस कभी ट्रू हो जाता है, कभी फॉल्स हो जाता है। लेकिन यहाँ पर ना ऑब्जर्वेशन है ना कैलकुलेशन है, तो साइंस का सब्जेक्ट नहीं है ये। तो बहुत से लोग जो खुदा के वजूद के मुनकिर हैं, हम तौहीद की दलील पर बाद में बात करेंगे, खुदा के वजूद की दलील पर हम कुछ बात कर भी चुके हैं, सवाल ये पैदा होता है कि जो लोग खुदा के मुनकिर हैं क्या उनके पास भी कोई दलील है? उनके पास कोई दलील नहीं है, उनके पास असल में एक दलील है जिसको हम कहते हैं जहालत। अगर उनसे कहा जाए कि भाई आप खुदा के वजूद का इनकार करते हैं तो क्या दलील है आपके पास, वो कहते हैं भी हमारे नज़दीक साबित नहीं। खूब, आपके नज़दीक अगर साबित नहीं है, या और जैसे सवाल हैं कि हमें नज़र क्यों नहीं आता, और हम देख रहे हैं कायनात मादे से बनी है, लिहाजा मादा ही हकीकी है, हकीकत है। तो ये जो जवाबात हैं, दरअसल ये सारे जवाबात बुनियादी तौर पर एक चीज़ की तरफ इशारा करते हैं, वो ये है कि उसके इल्म में ये बात नहीं आई अभी तक, उसके नज़दीक ये चीज़ साबित नहीं हुई। अगर कोई चीज़ मेरे नज़दीक साबित नहीं होती है तो क्या मैं उसका इनकार कर सकता हूँ? क्या बाज लोग और ज़रा बच्चों वाली बात करते हैं कि मतलब खुदा तो कहाँ है, नज़र को नहीं आता। आज भी मतलब किसी सदी में अगर आकर कोई शख्स ये कहता है कि नज़र क्यों नहीं आता, तो उससे आप कहें कोरोना का वायरस नज़र आ रहा है, फिर भी पूरी दुनिया लॉकडाउन में क्यों गई हुई है? जबकि एक वायरस जो होता है वो तो मटेरियल है, मैटर है, मैटर यानी वो एक मादा है जो जगह घेरता है और वजन रखता है, विच ऑक्यूपाई स्पेस एंड हैव सर्टेन वेट और मास, उसको हम कहते हैं मैटर। तो वायरसेस मैटर है, बैक्टीरिया मैटर है, इलेक्ट्रॉन मैटर है, एटम एक मैटर है, एक सेल ह्यूमन सेल या प्लांट सेल एक मैटर है, कि वो मैटर नज़र आता है, वो नज़र नहीं आता। एनर्जी नज़र आती है, नहीं नज़र आती, कभी नज़र आती है, कभी नज़र नहीं आती। ये सिग्नल मोबाइल से निकल के जा रहे हैं, नज़र आ रहे हैं, नहीं नज़र आ रहे हैं। तो ये सब
बच्चों वाली बातें हैं कि नज़र क्यों नहीं आता, ऐसी कितनी चीज़ें हैं जो नज़र नहीं आ रही है जिन पर हमारा ईमान है। हम एक रिमोट से टीवी को कंट्रोल करते हैं, एक रिमोट से एसी को कंट्रोल करते हैं, एक रिमोट से पता नहीं और क्या क्या चीज़ें करते हैं, कार को कंट्रोल करते हैं। नज़र आ रही कोई चीज़? नज़र नहीं आ रही, लेकिन हर शख्स जानता है कि इससे कोई ना कोई चीज़ निकल रही है और उस पर वो शख्स ईमान रखता है। तो तसव्वुर ये है कि बस इस कायनात में चूँकि मैटर है, कायनात मटेरियल है, साइंस के लॉज सारे मटेरियल हैं, लिहाजा इस कायनात की हकीकत मुतलका जो है वो मैटर, और मैटर हमेशा से है और इसी से इस कायनात की तख्लीक का आगाज़ हुआ। हालांकि मैटर यानी मादा की जो है जिसके ऊपर फिज़िकल लॉज अप्लाई होते हैं, मसलन न्यूटन्स लॉ अप्लाई होते हैं या मसलन लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मैटर है, मैटर कैन नॉट बी क्रिएटेड नॉट डिस्ट्रॉय, और मैटर के ऊपर लॉ ऑफ मोशन अप्लाई होता है कि अगर एक चीज़ मसलन ये मैटर है, ये मेरे हाथ पे है, इफ़ इट इज़ इन द स्टेट ऑफ रेस्ट इट विल रिमेन इन द स्टेट ऑफ रेस्ट अनटिल एंड अनलेस एनी एक्सटर्नल फोर्स इज अप्लाइड ऑन इट, एंड इफ इट इज़ इन द स्टेट ऑफ मोशन इट विल रिमेन इन द मोशन अनटिल एंड अनलेस एनी एक्सटर्नल फोर्स इज अप्लाइड। तो मैटर का तो ये हाल है कि जब तक एक्सटर्नल फोर्स ना हो ये मूव नहीं कर सकता, ये ही स्टैटिक रहेगा, इसको हम कहते हैं मैटर। इस मैटर के अंदर क्या लाइफ है? लाइफ नहीं। मूवमेंट है? मूवमेंट नहीं। कॉन्शियसनेस है, शऊर, आगही, इल्म, नॉलेज नहीं। जब इसके अंदर वो चीज़ें हैं ही नहीं तो ये किसी और चीज़ को किस तरह खल्क कर सकता है, या इससे अपने आप को किस तरह खल्क किया? इस कायनात में सबसे पहला मैटर वजूद में कैसे आया? नहीं, इस कायनात में अदम से वजूद में कैसे आई चीज़ें? जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया ना कि अगर कुछ लोग समझते हैं कि अगर बिग बैंग थ्योरी सही साबित हो जाए तो शायद दीन की बुनियाद गिर जाएगी। नहीं, बिग बैंग थ्योरी क्या चीज़ है? बिग बैंग थ्योरी तो असल में हमारे इस सोलर सिस्टम के आगाज़ के बारे में एक नज़रिया है कि सोलर सिस्टम हमारा किस तरह बना, कि मसलन एक सूरज था, उसमें धमाका हुआ, उससे टूट टूट के प्लैनेट्स अलग हुए और वो उस सूरज के गिर्द एक ख़ास ऑर्बिट में घूमने लगे क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स उनके अंदर था, उनमें एक ज़मीन भी थी और ज़मीन आहिस्ता आहिस्ता हल्की ठंडी होती गई, होते होते इसके अंदर लाइफ का आगाज़ हो गया और ज़मीन का एक टुकड़ा चांद था वो ज़मीन के गिर्द घूमने लगा जो उसका सैटेलाइट है ज़रा हकीकत, ये बिग बैंग थ्योरी इस तरह है। लेकिन जब हम बात करते हैं इस कायनात में तख्लीक के आगाज़ की तो उसमें बिग बैंग थ्योरी नहीं है, हम तो बात करते हैं उस मैटर की जो इस नेचर में सबसे पहले अदम से वजूद में आया, जब कुछ भी नहीं था वो पहला मैटर जो इस नेचर में वजूद में आया, कैसे आया, उसका कोई खालिक था या नहीं था? क्योंकि इस नेचर में हम ये देखते हैं कि एक कानून है जिसको हम कहते हैं कानून एलल व मालूल, कानून एलल व मालूल यानी कॉज एंड इफेक्ट की थ्योरी, कॉज एंड इफेक्ट। कॉज एंड इफेक्ट का मतलब ये है कि हर इफेक्ट जो हो रहा है उसके पीछे कोई ना कोई कॉज है, ठीक है, यानी हर इफेक्ट, हर जो मालूल है उसके पीछे कोई ना कोई इल्लत है, हर इफेक्ट के पीछे कोई ना कोई कॉज है। अच्छा, हर इफेक्ट के पीछे कॉज है, उसके पीछे एक और कॉज है, और वो जो इफेक्ट है वो किसी और कॉज का इफेक्ट है, वो जो इफेक्ट है वो किसी और कॉज की वजह से, करते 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 ये सिलसिला कहाँ तक जाएगा? इज इट एन अनएंडिंग सीरीज, क्या ये एक लामतनाही सिलसिला है जो चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा,
ये बिल्कुल अंडा और मुर्गी वाला सवाल है कि मुर्गी अंडे से पैदा हुई, अंडा मुर्गी ने दिया, फिर वो अंडा भी किसी मुर्गी ने दिया होगा, वो मुर्गी भी किसी अंडे से निकली होगी, एंड सो ऑन। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि अंडा अंडा मुर्गी सीरीज जो है ये चलती रहेगी कि या कहीं जाके रुकेगी? कोई दो ऑप्शन है, या तो चलती रहेगी या रुक जाएगी। अच्छा, अगर कहीं पे भी जाकर रुकेगी, अंडे पे रुक गया या मुर्गी पे रुक गए, तो सवाल ये पैदा होता है कि वो मुर्गी कहाँ से आई। अंडे पे रुकेंगे तो सवाल ये पैदा होगा कि वो अंडा किस मुर्गी ने दिया, है ना। और अगर ये सिलसिला चलता रहे, फर्ज करें चलते रहे तो फिर भी एक सवाल पैदा होता है कि ये सिलसिला शुरू कैसे हुआ। तो यह सवाल पैदा होगा कि सिलसिला शुरू कैसे हुआ। तो यही इशू यहां पर भी, कॉज एंड इफेक्ट थ्योरी, ये वही कॉज एंड इफेक्ट है। क्या इफेक्ट के पीछे कॉज है, उसके पीछे एक और कॉज है, उसके पीछे एक और कॉज है। तो ये सिलसिला कहीं तो जाकर रुकेगा या नहीं रुकेगा। जहां पे भी रुकेगा वहां सवाल होगा कि वो जो इफेक्ट है उसका कॉज क्या है। और अगर आप कहते हैं कि नहीं रुकेगा ये सिलसिला, तो ये बताना पड़ेगा ये शुरू कैसे हुआ। दोनों सूरतों में इंसान फंसता है, ये सिलसिला किस तरह शुरू हुआ। तो ला मोहल्ला इसमें होता ही है कि एक जगह जाके इंसान जो है वो रुक जाता है, और फिर वहां पर एक चीज की जरूरत पड़ती है जिसको कहते हैं वाजिबुल वजूद। नेसेसरी बीइंग, इस कायनात की हर चीज जो है वह है मुमकिनुल वजूद। मुमकिनुल वजूद, पॉसिबल बीइंग। पॉसिबल बीइंग, पॉसिबल बीइंग का मतलब यह है कि उसका वजूद में आना मुमकिन था, इसलिए वो चीज वजूद में आ गई। यानी अगर उसकी फिजिबिलिटी मुहैया हो गई तो वो चीज़ अदम से वजूद में आ गई। लेकिन उसके वजूद में आने के लिए ज़रूरी है कि एक वाजिबुल वजूद। अगर वाजिबुल वजूद ना हो तो वजूद का ये सिलसिला शुरू ही नहीं हो सकता। अगर ये सिलसिला शुरू हुआ है कहीं से भी, तो इसका मतलब ये है कि इस नेचर में कोई ना कोई वाजिबुल वजूद है। यानी वाजिबुल वजूद का मतलब ये है कि एक ऐसा वजूद है कि जो हमेशा से है, और चूंकि वो हमेशा से है इसलिए ये सवाल ही पैदा नहीं होता है कि उसका खालिक कौन है। बाद लोगों ने ये सवाल इस तरह उठाया है, बर्टन रसल ने भी ये कहा है कि हर चीज़ का खालिक खुदा है, अच्छा खुदा का खालिक कौन है। तो देखिए, आप खुदा को मानते हो या ना मानते हो, एक वाजिबुल वजूद को मानना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप वाजिबुल वजूद को नहीं मानेंगे तो फिर वजूद का सिलसिला शुरू ही नहीं हो सकता। अब या तो वाजिबुल वजूद जो मटेरियलिस्ट लोग हैं वो मैटर को मानते हैं कि मादा वाजिबुल वजूद है, या जो मजहबी लोग हैं वो खुदा को मानते हैं। अगर कोई शख्स कहता है कि मैटर वाजिबुल वजूद है, तो अभी मैंने अर्ज किया कि मैटर तो वो है जिसके अंदर ना लाइफ है, ना नॉलेज है। यानी क्रिएशन के लिए, तख्लीक के लिए जो सलाहियतें ज़रूरी हैं वो उसके अंदर है ही नहीं, उसके अंदर तो मूवमेंट तक नहीं है, तो वो वाजिबुल वजूद कैसे हो सकता है? और फिर वो चीज़ खुद अदम से वजूद में कैसे आ गई? दो ऑप्शन हो सकता है, या तो उसको किसी और ने वजूद अदा किया है, या उसने अपने आप को खुद खल्क कर लिया। कुरान करीम ने यही दो ऑप्शन दिए, अम खुलिकु मिन गैर शैइन अम हुमुल खालिकून। उनको किसी और ने खल्क किया या वो खुद ही खल्क हो गए, या अपने खालिक खुद है वो। तो देखिए, अपना खालिक इंसान या हैवान या चरिंद परिंद या मादा, जहाँ से हम तख्लीक का आगाज़ करते हैं,
जो पहला मादा जो अदम से वजूद में आया है। तो जिस चीज़ का अपना वजूद ना हो वो अपने आप को वजूद में कैसे ला सकता है? तो ला मुहाला मानना पड़ेगा कि उसको किसी और ने वजूद अता किया है, और जिसने उसको वजूद अता किया है वो दरअसल वाजिबुल वजूद है। तो ये वजूद खुदा के हवाले से वो बहस है कि जो बात फलासफा ने की है, चूँकि जिस तरह कल मैंने अर्ज़ किया कि बुनियादी तौर पर तौहीद और आखरत की जो बहस है वो फलसफे की बहस नहीं है, हाँ वजूद की बहस फलसफे की बहस है। तो बात ये हो रही थी कि इस नेचर में हम देखते हैं कि कितनी चीज़ें जो खल्क हुई हैं, जो आदम से वजूद में आई हैं, उन सब के पीछे कुछ थ्योरी ऑफ कॉज एंड इफेक्ट, ठीक है, एक उसूल और कायदा और कानून है। इन्हीं कवानीन को दरियाफ्त करके इंसान ने साइंस के मुख्तलिफ ब्रांचेस की बुनियाद रखी, फिज़िक्स की या केमिस्ट्री की या बायोलॉजी की, और मज़ीद उसके अंदर ब्रांच दर ब्रांच बनती चली आ रही। उन चीज़ों को देख के अंदाज़ा होता है कि इस नेचर में ज़बरदस्त फिज़िक्स है या ज़बरदस्त केमिस्ट्री है, ज़बरदस्त मैथमेटिक्स है। इन्हीं प्लानिंग, एक प्लानिंग के मुताबिक इस नेचर को डिज़ाइन किया गया। इंसान अपने आप को देख ले, अपने जिस्म को देख ले, अपने अज़ा व जवारे को देख ले, अपने ऑर्गन्स को देख ले, उनके फंक्शंस को देख ले, अपनी आँख के फंक्शंस को देख ले, अपने जिस्म के मुख्तलिफ सिस्टम्स को देख लें, रेस्पिरेटरी सिस्टम और ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम या नर्वस सिस्टम जो भी है, किसी एक ऑर्गन को देख ले, अपने हाथ को देख ले, उसके फोल्ड को देख ले कि किस तरह उसकी ज़रूरत के मुताबिक इसको डिज़ाइन किया गया है। ये उंगलियों का जो फोल्ड है और उसमें यह अंगूठा जो ज़रा डिफरेंट है, अगर ये अंगूठा इस तरह ना होता तो क्या हम चीज़ों को पकड़ सकते थे? क्या हम बटन लगा सकते थे बगैर अंगूठे? नहीं लगा सकते थे। यानी ये जो अंगूठा है, इसका जो फोल्ड है, ये हमारी ज़रूरत के मुताबिक डिज़ाइन किया गया है, हमारी नीड के मुताबिक। इस तरह इस कायनात की हर चीज़, हर चीज़, एक मुर्गी है, एक बतख है। मुर्गी की ग़िज़ा खुश्की में है, बतख की ग़िज़ा पानी में है। तो मुर्गी के पर जो है वो वाटर प्रूफ नहीं है, बतख के पर जो है वाटर प्रूफ है, क्योंकि बतख की ग़िज़ा पानी में, मुर्गी की ग़िज़ा खुश्की में। मुर्गी को ऐसी चोंच दी गई है जिससे वो छोटे मोटे इंसेक्ट को भी पकड़ लेती है, बतख की ऐसी चोंच है जो दूर जाती हुई मछलियों को पकड़ सकती है। ये एक प्लानिंग है इस नेचर के अंदर, उस प्लानिंग के मुताबिक डिज़ाइन किया गया। तो आखिरी जुमला जो कल हम कह रहे थे कि इफ़ यू बिलीव इन प्लानिंग व्हाई डोंट यू बिलीव इन प्लानर, एंड इफ़ यू बिलीव इन डिज़ाइन व्हाई डोंट यू बिलीव इन डिज़ाइन, प्लानिंग बगैर प्लानर के और डिज़ाइनिंग बगैर डिज़ाइनर के नहीं हो सकती। मौला अली अलैहिस्सलाम ने भी नहजुल बलागा में इस चीज़ को बयान किया, वहल यकून बिनाइन गैर बान और जिनायतिन मिन गैर जान, क्या कोई इमारत बगैर बनाने वाले के बन सकती है? क्या कोई जुर्म बगैर मुजरिम के हो सकता है? या कहीं पे भी जुर्म होता है तो पुलिस उस मुजरिम की तलाश के लिए निकलती है। कोई ये कह सकता है कि नहीं, ये जुर्म तो हो गया, पीछे मुजरिम कोई नहीं है। यानी एक वाकया हुआ है तो उसको वाकये को करने वाला कोई ना कोई शख्स होगा। कुरान करीम में हम देखते हैं कि इस नेचर को दलील के तौर पर पेश किया गया, और यह आयत जो मैं पढ़ रहा हूँ इससे मिलती जुलती बहुत सारी आयतें हैं कुरान करीम में। मैं सूरह बकरा की 164 आयत पढ़ रहा हूँ कि इन्ना फ़ी खल्क़ी समावाति वल अर्ज़ वाख्तिलाफ़ लैल व नहार, के बेशक आसमानों और ज़मीन की तख्लीक़ में और दिन और रात के आने जाने में, रात और दिन के आने जाने में, वल फुल्क अल्लती तजरी फ़िल बहर, और उस कश्ती में जो पानी में चलती है, वमा यनफ़ऊ अन्नास, जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचता है, वमा अन्ज़लल्लाहु मिनस्समाए मिन माइन, और अल्लाह ने आसमान से जो पानी उतारा है उसमें, फअहया बिहिल अर्द बाद मौतिहा, जिससे ज़मीन मुर्दा होने के बाद दोबारा ज़िंदा हो जाती है, वबस्स फ़ीहा मिन कुल्ली दाब्बा, और जिस तरह उसने बहुत सारे चौपाए हैवानात इस रुए ज़मीन पर फैला दिए हैं उनमें, वतसरीफ़ुर रियाह, और हवाओं के चलने में, वस्सहाब,
और उन बादलों में अल-मुसख़्खर बैन अस-समाई वल-अर्ध, जो आसमानों और ज़मीन के दरमियान मुसख़्खर हैं, लआयातिल लिक़ौमी याक़िलून, अक़लमंदों के लिए निशानियाँ हैं। आयात आयत की जमा है, उसका मतलब है निशानी। अच्छा, ये नहीं कहा गया है इस किस्म की किसी भी आयत में कि ये खुदा की निशानी है, वजूद खुदा की निशानी है, तौहीद की निशानी है, नहीं। फ़क़त ये कहा गया ल आयातिल लिक़ौमी याक़िलून, कहीं पर कहा गया ल आयातिल उलुल अलबाब, ये निशानी है उलुल अलबाब के लिए, साहिबान गुदा के लिए। अलबाब लुब की जमा, लुब का मतलब है गुदा, कि जो साहिबान गुदा हैं उनके लिए। कुछ होते हैं साहिबान गुदा, कुछ होते हैं साहिबान छिलका, यानी जो जिनकी नज़र सिर्फ छिलके पर होती है, ऊपर ऊपर, वो गुदा नहीं होता। दुनिया में जितनी भी निशानियाँ हैं, इस कायनात में जितनी भी निशानियाँ हैं, वो साहिबान गुदा के लिए, वो अक़लमंद के लिए है, अक़लबंद के लिए नहीं। दो तरह के लोग होते हैं, एक अक़लमंद और एक अक़लबंद, सम आर वाइज एंड सम आर अदरवाइज। तो जो अदरवाइज हैं उनके लिए निशानी नहीं होती। तो निशानी तो है इस नेचर में, लेकिन कुछ लोगों को निशानी नज़र आ रही, कुछ को नज़र नहीं आ रही। वो कह रहे कहाँ निशानी? उसकी वजह यह है कि एक दरिया में पानी है, लेकिन एक बोतल का ढकना बंद करके आपने दरिया में डाल दिया। दरिया में बहुत पानी है, लेकिन बोतल को कुछ हासिल नहीं हो रहा, क्यों? इसलिए कि ढकना बंद है। तो ढकना खोलना ज़रूरी। तो बाज़ इंसानों ने भी ढकना लगाया हुआ अपने दिमाग में, ढकना खोलेंगे तो उनको निशानी नज़र आएगी, वरना नज़र नहीं आएगी। तो पहली दलील जो है वो यही बताई जाती है, जिसको हम कहते हैं बुरहान नज़्म। बुरहान नज़्म, ठीक, बुरहान नज़्म यानी एविडेंस ऑफ डिसिप्लिन। तो इस नेचर में जो है वो ये प्लानिंग है और डिज़ाइनिंग है और डिसिप्लिन है, नज़्म व ज़ब्त। कोई चीज़ हैपज़र्ड वे में नहीं हो रही, सब चीज़ ऑर्गेनाइज वे में हो रही। कल मैंने बयान किया कि अगर हम बीमार हो रहे हैं वो भी किसी कानून की वजह से हो रहे हैं, अगर सेहतमंद होंगे तो वो भी किसी कानून की वजह से होंगे। हर चीज़ ऑर्गेनाइज वे में हो रही, हैपज़र्ड वे में कोई चीज़ नहीं हो रही। डिसिप्लिन है इस नेचर में, और ये डिसिप्लिन ये शो करता है कि इस नेचर का जो कंट्रोल है वो एक हाथ में है, एक खुदा है जो उसने इस नेचर को कंट्रोल किया हुआ है, एक खुदा है जो इस कायनात को चला रहा है, वरना डिसिप्लिन नहीं होता, चीज़ें हैपज़र्ड वे में होती। तो ये डिसिप्लिन ये बता रहा है कि खुदा एक है इस नेचर में। बाज़ औक़ात हमें ऐसा लगता है जैसे कि इस नेचर में चीज़ें हैपज़र्ड वे में हो रही हैं, हमें ऐसा लगता है, जैसे हम समझते हैं ज़लज़ला आ गया, अचानक आया, अचानक कोई चीज़ नहीं आती। जिस तरह आज इंसान सैलाब की पेशनगोई कर रहा है, जिस तरह आज इंसान चांद ग्रहण की पेशनगोई कर रहा है, सूरज ग्रहण की पेशनगोई कर रहा है, बारिश की पेशनगोई कर रहा है, मुस्तकबिल में जाके जलजले की पेशनगोई भी करेगा, क्योंकि जलजला भी किसी खारा कानून के मुताबिक ही आता है, अचानक नहीं आता। हाँ, इंसान अभी तक वहाँ पहुँचा नहीं कि पहले से प्रेडिक्शन कर दे। तो ये जो दलील नज़्म है या बुरहान नज़्म है, ये इस नेचर के अंदर मौजूद डिसिप्लिन के ऊपर कायम किया गया है कि अगर डिसिप्लिन है, इसका मतलब ये है कि इसकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी एक हाथ और खुदा एक है। यहीं हम रोक देते हैं आज की बहस को, इंशाल्लाह यहीं से नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। थैंक यू।